अब हम आ चुके हैं सरस्वती नदी के पास में। मान्यता है कि इसी स्थान पर महाभारत काल में पांडव ने अपनी अंतिम यात्रा शुरू की थी। सरस्वती नदी को पार करते समय पांडवों के लिए भीम ने एक विशाल चट्टान से भीम पुल का निर्माण किया था, ताकि सभी सुरक्षित रूप में नदी पार कर सके। सरस्वती नदी को लेकर एक और विशेष बात यह है कि यहाँ से कुछ ही दूरी पर यह नदी अदृश्य हो जाती है और माना जाता है यह पृथ्वी के नीचे विलीन होकर गुप्त रूप से बहती है। यह स्थल न केवल धार्मिक बल्कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी बेहद रहस्यमयी है।